टॉमी और बालू साथ में सोने गए। रात में कुत्ता टॉमी जोर जोर से खर्राटे ले रहा था। बंदर बालू परेशान होकर पास वाले कमरे में चला गया। थोड़ी देर बाद बालू भी खर्राटे लेने लगा। दोनों के खर्राटों की आवाज से पूरा जंगल जाग गया। सुबह सबने कहा, तुम दोनों को अलग अलग जगह पर सोना होगा, लेकिन वे बोले नहीं, साथ न हो तो नींद ही नहीं आती। फिर वे दोनों दोस्त फिर से साथ में ही सोने चले गए।